इश्क के रंग में रंग जाए महाजिर हो के पख्तून बलोची हो के गुजराती के बंगाली के मेमन हो के हिंदी हो के सिंधी किसी खत्ते के कबीले की ज़बां इससे नहीं कोई सरोकार। जमाए इश्क मोहम्मद जो पहन लेता है हर खार को वो फूल बना लेता है, दुनिया को झुका लेता है।